अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ रिपेयरिंग सेंटर। तो आज मेरा सामने बड़ी लगा, मैं किस लिए वीडियो बना रहा हूँ। तो आज 2-3 दिनों बाद मेरी वीडियो आ रही है, इसलिए माजरत मैं एक जगह मसरूफ़ था। तो आज गाड़ी 2023 मॉडल 70 आई थी, उसकी आवाज़ें बड़ी खौफनाक आ रही थी। ठीक है, तो आज हम उसकी आपको आवाज़ सुनाते हैं और काम भी करके दिखाते हैं। हमारे साथ रहें, मुकम्मल वीडियो देखें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और मुकम्मल वीडियो वॉचिंग करें। शुक्रिया। कमेंट एरिया में मुझे तय करें मैं अगली वीडियो कौन सी बनाऊँ। ये गाड़ी 2023 मॉडल होंडा 70, ये आप देख सकते हैं 2023 मॉडल है। ठीक है, आपके मीटर चेक करें कितनी गाड़ी चली हुई है। ठीक है, 6000 गाड़ी चली है, 6000। और आप इसकी आवाज़ सुने, हम इसकी आवाज़ सुना देते हैं। बच्चा स्टार्ट करें। अब हम इसकी फ्रंट गोल्टे की खोलेंगे, यहाँ से खोलेंगे, फिर इसके एडबंग गाड़ी खोलेंगे। ये है इसकी टाइमिंग गाड़ी है, ये भी खोलते हैं और इसका मैगडा में भी खोलते हैं। ठीक है, चौदह का पाना। और इसके लिए हमें छोटी गोटी चाहिए। ये छोटी गोटी हमने टाइमिंग गाड़ी के साथ हटानी है। मैं घूमे ना, ये महंगा पुलर होता है, ये महंगा पुलर हम लगाएंगे। ये महंगा पुलर लगा लिया। अब हम उसे खोलते हैं आपके सामने। ठीक है, ये आपके सामने महंगा पुलर खोल लिया। अब हम इसकी महंगा प्लेट खोलते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। ये महंगा पेज खोल लें, 2 पेज होते हैं, खोल लें। खोल कर उसकी महंगा प्लेट पर निकालते हैं। निकालने का बहुत सारा तरीका है, आप चेक करें। ये आप चेक करें अंदर का हिस्सा, ये आप देखें तब यहाँ ढीली होगी काफ़ी। ठीक है, अब हम खोलते हैं, उसके नहीं डालते हैं। ये गाड़ी है, ठीक है, टाइमिंग गाड़ी। यहाँ से हमें 10 मिनट खोलना है, 10 का टी डाल डलेगा। ये बोल्ट है, ठीक है, लम्बा बोल्ट नवे मारे, लम्बा बोल्ट है। फिर नोस पास के जरिए से हम इसको निकालेंगे बाहर। सारी गोड यहाँ से आप देखें मोटी होगी काफ़ी गोड, घिस के ना मोटी होगी है। ये टाइमिंग चैन है, इसको चैन कहते हैं, टाइमिंग चैन। ठीक है, ये अब हमने लेके आ गए होंडा अटलस की जैन टाइमिंग चैन गोटे, आप देख सकते हैं। होंडा अटलस की टाइमिंग चैन गोटे, अटलस जैन टाइमिंग चैन गोटे। इसको डलेगी 82 नंबर की टाइमिंग चैन गोटे डलेगी, 82 नंबर की। जो चैन है गाड़ी इसको 78 नंबर की डलती है। जब हम खोलेंगे, ठीक है, ये इसकी गोटे होती है, फिर ये इसका चैन होता है। ठीक है, होंडा को अपनी जन्म है। अब उसका हम आपके सामने खोलते हैं। ये चैन है नया। ठीक है, अब आप इसकी अंदर से गुड़ियाँ चेक करें। गुड़ियाँ किसी नहीं है, उससे गुड़ियाँ किसकी थी। ठीक है, अब ये ऐसी गोटे हैं, टाइमिंग गोटे हैं। चैन खोल लिया, अब गोटों की बारी है। ठीक है, ये गोटे आ गई और ये चैन आ गया। गोटे चैन दोनों आ गए। अब हम उसकी फिटिंग करते हैं। आपको फिटिंग दिखाने का तरीका बताते हैं। आपको चैन पकड़ना है, अब हल्का से बैंड करना है। ये देख रहे हैं जैसे मैं रखा रहा हूँ, आपने चैन पकड़ के हल्का सा से करना है।
काम आराम से, एक आधा मिनट लेट में जो कोई मसला नहीं है, काम आराम से होएगा। नहीं हो रही बाद में दबा लगा के कर लें। ये देखें चैन निकल गई यहाँ से। अब यहाँ से हमें राड पे चलानी है। ये राड के ऊपर वाली जो गराड़ी है ये आप देख सक रहे होगे, ये राड के ऊपर वाली जो गराड़ी यहाँ पे फिंगर है, इसको हमें चैन चलानी है। फिर नीचे से एल्बम गराड़ी को भी चलानी है, ऊपर से राड पे चलानी है। फिर ये हमें बड़ी गोड़ चलानी है, ठीक है। ये बड़ी गोड़ जो हाथ में पकड़ी हुई है, ये हमें अंदर करके हल्की पुश करनी है हाथ से। ये जो है वापस नट खोला था, ये नट हमें वापस लगाना है। हल्की अंदर दोनों फिंगर डाल के हमें चेक करना है, गोड़ चलानी है ऊपर। चला के फिर आपने हल्की सी अंदर फिंगर मार के चेक करनी है। अगर गोड़ घूम रही है अंदर से, मतलब हमारी फिटिंग सही हुई है, ठीक है। गोड़ पे करनी है, ये जो हमने नहीं खोली है, ठीक है। ये जहाँ पे नाम वाला हिस्सा है, होंडा लिखा हुआ है, होंडा को भी लिखी है, वहाँ से हमें लगानी है। जब आगे से चैन उतारेंगे, आगे गोड़ लगाएंगे, ठीक है। ये लगी यहाँ पे लगाएंगे वक्ती तोड़ के लिए। फिर हम यहाँ पे प्लेट बंद करेंगे। यहाँ से हमारा काम कंप्लीट हो गया है, ठीक है। तो अब हम इसको यहाँ पे प्लेट बंद करते हैं। यहाँ से हमारा कंप्लीट काम हो गया है। हमारा काम आता है अगली गराड़ी वाली साइड से, जहाँ पे टाइमिंग बांधना ज़रूरी है, ठीक है। यहाँ पे हम दिखाते हैं साफ करके। यहाँ पे हमारा टाइमिंग बांधने का काम आ गया, ठीक है। ये टाइमिंग गराड़ी होती है, ये जहाँ पे मेरा पेचकस नजर आ रहा है, ये टाइमिंग होता है। इसका टाइमिंग हमने यहाँ पे फिट करना है। जहाँ पे मेरा पेचकस है ना, यहाँ पे हमें टाइमिंग फिट करना है काट के बराबर, ठीक है। फिट करने से पहले हमने यहाँ पे टाप करना है, इसको ये कहते हैं यहाँ पे टाप। ये आप टी देख रहे हैं, टी के साथ ही लाइन, ये हमें लाइन लगानी है इसके बराबर, ये आगे काट आएगा, ठीक है। जहाँ पे पेचकस है इसके बराबर हमने लगाना है। यहाँ से बराबर करना है और यहाँ से हमने बराबर करना है। यहाँ से बराबर नहीं करना है, यहाँ से दोनों जगह बराबर करना है। अब हम फिट करते हैं इसको। अब सामने गाड़ी पहले हमने एडजस्टमेंट करनी, फुल उठानी है, उठा के सीधे मुझे पेचकस पकड़ना है। आपने सीधे मुझे पेचकस पकड़ के आपने हल्का सा उसको बैंड करना आगे। ये आप देखें बिल्कुल बराबर निशान है। ये आप चेक कर रहे हैं, ये टाइमिंग होल काट के बराबर बिल्कुल है दरमियान में, ठीक है। ये देखें, तो यहाँ पे देखें, ये टी का निशान बिल्कुल, टी का निशान बिल्कुल बराबर है। ये आप देख रहे हैं, यहाँ पे हम टाइमिंग मुकम्मल हो गया। अब यहाँ पे हम इसके पेच लगाते हैं। भागना मान लिया हमें। ये जो काटा रहा है हिस्सा नीचे को, ये आपने इसके बराबर बिठाना है, इसके बराबर। ये आप चेक करें, मैं आपको उठा के दिखाता हूँ। ये देख रहे हैं, ये लोग हो जाएगा अभी यहाँ पे। अभी आप कस के हम उसका साउंड चेक कराते हैं आपको। ये गाड़ी मुकम्मल हो गई है, इंजन की तरफ से मुकम्मल हो गई है, ठीक है। अब हम उसको स्टार्ट करके वो साउंड चेक कराते हैं। ये इसका सारा पुराना सामान पर है, ये आप देखें जो डैमेज है गोटे डाली है। अब हम स्टार्ट कर चेक कराते हैं। आपने पहले भी साउंड चेक किया और आप फिर हमें साउंड चेक किया, आपको खुद ही फ़र्क पता चल गया होना है। इसलिए आप मुकम्मल वीडियो वॉचिंग करें, लाइक सब्सक्राइब शेयर और कमेंट एरिया मुझे बताया करें, ठीक है। तो जल्दी से सब्सक्राइब करें, मुझे सब्सक्राइब चाहिए, 1 महीने के अंदर मुझे 1K चाहिए इंशाल्लाह। शुक्रिया।